नीलांबरी एक छोटी चिड़िया थी जिसे ऊंचाई से उड़ने का शौक था। एक दिन उसने तय किया कि वह पहाड़ों के पार लंबी उड़ान करेगी। वो आसमान में बादलों के बीच से गुजरते हुए सूरज की किरणों को छूने लगी। रास्ते में उसे एक घायल हंस मिला जिसे उड़ने में मुश्किल हो रही थी। नीलांबरी ने हंस की मदद की और उसे सुरक्षित झील तक पहुंचाया। हंस ने धन्यवाद देते हुए नीलांबरी को अपनी उड़ानों का राज सिखाया। अब नीलांबरी ऊंची उड़ान भरती और दूसरों की मदद करके खास बन गई। दोस्तों, इस प्यारी चिड़िया के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।